हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल ब्राउलिंग बीड्स एंड बियॉन्ड। आज गणेश चतुर्थी है और हम सब आज गणपति बाप्पा का स्वागत करेंगे उनके फेवरेट मोदक बनाकर। और इस साल कोरोना के माहौल में कुछ अलग तरह के मोदक बनाएंगे जो हमारी इम्यूनिटी बढ़ाएंगे। वैसे भी काढ़ा पीना किसे अच्छा लगता है, इसलिए आज हम बनाएंगे टेस्टी से इम्यूनिटी बूस्टर आयुर्वेदिक मोदक। तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी। हम सबसे पहले मोदक का आटा बनाएंगे। उसके लिए मैंने 2 कप मैदा और 1/4 कप रवा लिया है और उसमें गरम तेल का मोइन डाला है। तेल मैंने 3 चम्मच डाला है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटे को गूंद लेंगे। आटे को ज़्यादा सख्त नहीं गूंदना है और ज़्यादा नरम भी नहीं गूंदना है। जैसे रोटी के लिए गूंदते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा सख्त गूंदना है। अब हम स्टफिंग बनाएंगे। उसके लिए मैंने 1/4 कप सूखा नारियल लिया है। उसमें 2 बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी। अब हम इसमें तुलसी पाउडर डालेंगे 1 छोटी चम्मच, ज्येष्ठमध पाउडर 1 छोटी चम्मच, गुलवेल या फिर गिलोय का पाउडर 1 छोटी चम्मच, अश्वगंधा पाउडर 1 छोटी चम्मच। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। हमारा स्टफिंग रेडी है। अब हम आटे की छोटी छोटी लोरियां बना के उसकी छोटी पूरियां बेलेंगे। अब इसमें स्टफिंग डाल के हम मोदक का आकार देंगे। इसी तरीके से हम हमारे सारे मोदक तैयार कर लेंगे। अब हम मोदक को डीप फ्राई करेंगे।
हमारे आयुर्वेदिक मोदक तैयार है। है ना बिल्कुल सिंपल और हेल्दी और टेस्टी रेसिपी। ज़रूर ट्राई करना। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।